हाँ जी, हैप्पी लोहड़ी। हैप्पी लोहड़ी। फिर ये ले हैप्पी लोहड़ी। हेलो मूवली, हेलो मूवली। थैंक यू मामू। बस ठीक है फिर। ये लो स्ट्रॉबेरी, तेरी फेवरेट है ना? तेरी फेवरेट है ना? थैंक यू। ये ले, ये कांच के लिए बॉल, कांच के लिए राइडर भी लेके आए हैं हम। वो ऊपर रखा हुआ है, वो तूने नहीं चलाना है, तूने नहीं चलाना वो राइडर। ठीक है, ये ले, ये डब्बे ले ले, मूंगफली वाले, रेवड़ी वाले। ठीक है, थैंक यू ओ अच्छा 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 अच्छा। ये रहा तेरा सूट भी लेके आए हैं। ये देख, तेरे को पसंद है स्वेटर? ये पसंद है? ठीक है, डाल लेगा। ये कांच की है, ये है तेरी। कैसा है कलर? ये कौन सा कलर है? बताओ। डार्क ब्लू। डार्क ब्लू। ओह नाइस, तेरे को किसने बताया? ये ले फुल्ले। बस, और तेरी मम्मा से भी लेके आए हैं। इधर देख, मम्मा के लिए भी लेके आए हैं। ये देख, मम्मा के लिए ये भी लेके आए हैं कुरान। मम्मा के लिए क्या लेके आए हैं? ये पढ़, ये क्या लिखा हुआ है? ऑनियन फेस वॉश। फेस वॉश नहीं है, ये ऑयल है। तो मम्मा आज तो पूरी हो खा रहे हैं। ये क्या है? ये इससे मम्मा क्या करते हैं? ऐसे इधर दिखा, देख के बता के इधर। अच्छा, फिर हैप्पी लोहड़ी मामू। बस ठीक है, चलो घरे घरे हूँ। बाय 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 बाय। क्या मांगा क्या था तूने? कौन से कलर का? पिंक और ब्लू। उसका मतलब जो करेक्टर है वो कौन सा बना हुआ है? पिका। नहीं, उसको नेम क्या बोलते क्या है पॉपिट को? कौन सा मांगा था तूने? बटरफ्लाई मांगा था मेरे हिसाब से। उधर क्यों पूछ रहा है? क्या मांगा था तूने? क्या मामू दे रहे हैं बस, बहुत हो गए। यूनी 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 यूनिकॉर्न। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट। मामू देखा तेरे लिए, ये ले। थैंक यू। इधर देख के मेरे साथ फोटो खिंचा, इधर सामने। इधर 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 देख, इसको हाथ में पकड़। इधर देख, इधर सामने रख, दिखा। किसने दिया ये तेरे को? मामू ने। चलो फिर बाय बाय। हाय। क्या तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करियो। क्या काइट की कल वीडियो आएगी सारी? कल वीडियो आएगी। बाय। नहीं, अभी भी बनानी है ऊपर जाकर मामू ने थोड़ी सी। ठीक है, ठीक है, आज काइट उड़ाएगा मेरे साथ। मेरे को कितने काइट देगा तू? जितने मर्जी ले लो। जितने मर्जी ले लो। चलो हैप्पी लोहड़ी। इधर देख के हैप्पी लोहड़ी बोल दे फिर। हैप्पी लोहड़ी। चलो बाय। बाय।